छोटी सी नागरी गजल प्रस्तुत कर रहा हूँ। क्या बतलाएं, आप भी अनुभव कर रहे होंगे ये। क्या बतलाएं हमने कैसे सांझ सवेरे देखे हैं, क्या बतलाएं, क्या बतलाएं हमने कैसे सांझ सवेरे देखे हैं, सूरज के आसन पर बैठे घने अंधेरे देखे हैं। बहुत अच्छा है, वाह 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 वाह, क्या बात है। सूरज के आसन पर बैठे घने अंधेरे हमने कैसे सांझ सवेरे देखे हैं, सूरज के आसन पर बैठे घने अंधेरे देखे हैं। और हमारा धर्म इतना उदार है, अपना धर्म है खुशबू खुशबू, अपनी कथा है दिल ही दिल। अपना धर्म है, अपना धर्म है खुशबू खुशबू, अपनी कथा है दिल ही दिल। फिर भी जाने क्यों कुछ साथी आंख तरेरे देखे हैं, फिर भी जाने क्यों कुछ साथी आंख तरेरे देखे हैं। और ठंडे कमरों में मैंने महानगर के ऐसे लोगों को देखा है मैंने, जहां नींद की गोलियां खा करके भी नींद नहीं आती। ठंडे कमरों में देखी है, ठंडे कमरों में देखी है बेचैनी की अंगड़ाई। ठंडे कमरों में देखी है बेचैनी की अंगड़ाई, फुटपाथों पर इंसानों के रैन बसेरे देखा। अच्छा है। क्या बतलाएं हमने कैसे सांझ सवेरे देखे हैं। और देखिएगा, मन में ब्रज से आता हूँ, मन कस्तूरी हिरन हो गया, रेत पड़ी मछली ने दिया। मन कस्तूरी हिरन हो गया, रेत पड़ी मछली ने दिया। रेत पड़ी मछली ने दिया, जब से मैंने मनमोहन के नैन बड़े देखे हैं। मन कस्तूरी हिरन, कस्तूरी के नेत्रों का उपमान। मन कस्तूरी हिरन हो गया, रेत पड़ी मछली ने दिया, जब से मैंने मनमोहन के नैन बड़े देखे हैं। और कोई दीवाना जब होठों तक अमृत घट ले आया, कोई दीवाना जब होठों तक अमृत घट ले आया, कालबली बोला मैंने तुझसे बहुत तेरे। क्या बात है, वाह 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 वाह, बोला मैंने तुझसे बहुत तेरे देखे हैं। अंतिम है, इसमें हिंदी की महान विभूति को मैंने शब्दायित किया है, शायद सफल हुआ हूं, निवेदन किया है। पर्वत सागर बिजली बादल गर्जन गुंजन मिले जुले। पर्वत सागर बिजली बादल गर्जन गुंजन मिले जुले, सोम कभी क्या तूने निराला बाल बिखेरे देखे हैं। क्या बात है, वाह वाह, बहुत अच्छे, वाह वाह वाह। पर्वत सागर बिजली बादल गर्जन गुंजन मिले जुले, सोम कभी क्या तूने निराला बाल बिखेरे। ये गीत एक्चुअली मैंने कभी सम्मेलनों के लिए सुनाने के लिए कभी नहीं लिखा था। मैं सेंट जॉन्स कॉलेज में पढ़ाता था, तो हमारे यहाँ की लड़कियों ने कहा कि 15 अगस्त की पूर्व संध्या में हम ग्रामीण वेशभूषा में आधा घंटे की एक नृत्य नाटिका देखना, उसके लिए लिखा था मैंने, इसीलिए ब्रज भाषा का मैंने छौंक लगाया इसमें। सुनिएगा। सागर चरण पखारे गंगा शीश चढ़ावे नील, सागर चरण पखारे गंगा शीश चढ़ावे नील, मेरे भारत की माटी है चंदन और अबीर, 100 नमन करूं मैं भैया, 100 नमन करूं। सागर चरण पखारे गंगा शीश चढ़ावे नील। हमारा देश इतना विविधताओं वाला है, उत्तर में चले जाइए खान पान अलग, रूप रंग अलग,
वेशभूषा अलग, भाषा अलग। दक्षिण चले आई तो बिल्कुल उल्टा। तो हमारे ऋषियों ने जो पीठों की स्थापना की थी वो इस बहाने की थी कि आप गंगा जल लाइए, रामेश्वर पर चढ़ाइए, तो वहां के लोग दिखेंगे तो ये तो पता चलेगा हमारे देश के लोग हैं। रामेश्वरम से आप जल लाइए, केदारनाथ पर दिखेंगे। तो ये नेशनल इंटीग्रेशन का प्रयत्न था। क्या बात है, अच्छी बात है, बहुत अच्छा। उत्तर अमरनाथ, दक्षिण में रामेश्वर मन मोहे, पूरब पुरी विराजे, पश्चिम दिशा द्वारिका सोहे, जो नावे मथुरा जी काशी, छूटे लख 84, कान्हा रास रचे वृंदावन में जमुना के तीर। मेरे भारत की माटी है चंदन और वीर, 100 नमन करूं मैं भैया, 100 नमन करूं। कश्मीर मैं सबसे पहली बार 58 में गया था। संयोग से पहाड़ों पर कोहरा होता नहीं है, लेकिन मैं डल झील से नगिन लेक गया, उस समय दिन था। लौटते में रात हो गई और रात में संयोग से उस दिन पूर्णिमा थी, तो मैंने वहां इतनी गरीबी थी कि स्त्रियां निर्वसना होकर के स्नान कर रही थी। वो छवि आएगी इसमें। फूटे रंग भोर के बन में, खोले गंध के बनिया, हरी झील में छप छप तैरे मछली सी किन्नरियां, लहर लहर में झेलम झूमे, गावे मीठी लोरी, पर्वत के पीछे सोवे नित चंदा सो कश्मीर। मेरे भारत की माटी है चंदन और वबीर, 100 नमन करूं मैं भैया, 100 नमन करूं। और हमारे की नारी की मर्यादा, सूरज थके सांझ की बेला, थके खुरपिया हसिया, एक लो बैठ मेड़ के ऊपर, बिरहा छेड़े रसिया, विष डूबी वंशी के बैना, गोरी कैसे समझे, गोरे तन पे लिपटी है भोरे मन की जंजीर। मेरे भारत की माटी चंदन और वबीर, 100 नमन करूं मैं भैया, 100 नमन करूं। इतने सौभाग्यशाली देश के लोग हैं, एक एक नहीं 6 रुपये इसकी परिक्रमा करती हैं। वहाँ कनाडा चले जाइए तो वहाँ बर्फी पड़ती रहती, 9 महीने जानते नहीं ग्रीष्म क्या होता है। एक बार 2.5 महीने के अंतर से मेरा जाना हुआ, पता था सूरज ही नहीं निकला है। कोई देश है, चैत चांदनी हंसे, उसमें पछुआ तन मन पर से, जेठ तपे धरती, पार्वती जेठ तपे धरती, गिरजासी सावन अमृत बरसे, फागुन भर भर मारे, ऐसी केसरिया पिचकारी, आंगन भीजे तन मन भीजे, भीजे पचरंग चीर। मेरे भारत की माटी पे चंदन और वबीर, 100 नमन करूं मैं भैया, 100 नमन करूं। लोक जीवन, फूटे भरी मटर की भुटिया, भुने झरे झरबेरी, मिले कलेऊ में बजरा की रोटी मठा महेरी, बेटा मांगे गुड़ की डेली, बिटिया चना चवेना, भाभी मांगे खट्टी अमिया, भैया रस की खीर। मेरे भारत की माटी है चंदन और वबीर, 100 नमन करूं मैं, 100 नमन करूं। और देखिएगा, मंगल भवन मंगल हारी, के गुण तुलसी गावे, सूरदास को श्याम रंगो, मन अनंत कहाँ सुख पावे, हंस के पिए गरल को प्यालो, प्रेम दीवानी मीरा, जो की त्यों धर दई चदरिया, कह गए दास कबीर। मेरे भारत की माटी है चंदन और वबीर, 100 नमन करूं मैं भैया, 100 नमन करूं। बहुत से मुस्लिम भाई भी ऐसे हुए हैं जो पूरी आस्था के साथ हमारी साझा संस्कृति में शामिल हुए। नित रस खान पठान गाए, ब्रज की लीला लासानी, रोशन सिंह के संग दे अशफाकुल्ला को। क्या बात है, वाह वाह। 4 हाथ धरती ऊपर से शाह जफर की काया, गाय कन्हैया को बालापन, जनकर मियां नजीर।
मेरे भारत की माटी है चंदन और अबीर, 100 नमन करूं मैं भैया, 100 नमन करूं। अंतिम है, और अंतिम पंक्ति में कश्मीर की समस्या की ओर संकेत है। ऐसो कछु करो मिलजुल के, ऐसो कछु विचारो, फरर फरर फर्राए तिरंगो चक्कर पैया वारो, कहूं न अचरा अटके या को भारत माँ का, कहूं न अचरा अटके या को, कहूं न पीछे उंगलिया, दूर करो या धरती मैया के माथे की पीर। मेरे भारत की माटी चंदन और अबीर, 100 नमन करूं मैं भैया, 100 नमन करूं। बहुत बहुत अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो HS मैगजीन्स को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही हमारे वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और हाँ, हमसे जुड़े रहने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें।